गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज 27 जुलाई और आज के डेली करंट अफेयर्स इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली बात, सभी एग्जाम के लिए जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये करंट अफेयर्स। और आपको एक और बात बता दें कि हमें जो है आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर जो है फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले आपको एक मोटिवेशनल कोट देना चाहूँगा यहाँ पे कि डोंट लिमिट योर चैलेंजेस, चैलेंज योर लिमिट्स। तो आपको जो अपने चैलेंजेस है उनकी लिमिट नहीं रखनी है, उनको बढ़ाना है और चैलेंज योर लिमिट्स। ठीक है, आपको अपनी लिमिट्स को चैलेंज करना है। ठीक है, तो आपकी जो लिमिट्स है उसको बढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। विच स्टेट हैज स्टॉप्ड इन द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ PMSBY। PMSBY मतलब प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। तो किस स्टेट ने जो है टॉप किया है इसके इम्प्लीमेंटेशन में? तो ये टॉप किया है ऑप्शन नंबर 3 उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश ने जो है टॉप किया है PMSBY की इम्प्लीमेंटेशन में। बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं श्री योगी आदित्यनाथ और यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। आई होप सब क्लियर होगा इस क्वेश्चन से आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विच स्टेट CM लॉन्च स्टेट वाइड ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम। तो ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम जो किया है वो है ऑप्शन नंबर 3 अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने। अब बात करें अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर की तो ये हैं पेमा खंडू और यहाँ के गवर्नर की बात करें तो ये हैं BD मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कारगिल विजय दिवस सेलिब्रेटेड एवरी ईयर ऑन विच डेट। तो ये किस डेट को मनाया जाता है कारगिल विजय दिवस, जो हमारी शहीदों की याद में मनाया जाता है। कारगिल के जो शहीद थे तो ये मनाया जाता है 26 जुलाई को। तो ये आपको याद रखना है। और एक चीज और इससे आपको याद रखनी है कि जो थी ये एनिवर्सरी कौन सी थी, तो ये 20th एनिवर्सरी थी कारगिल विजय दिवस की। ठीक है, ये और आपको याद रखना है। 2019 20th एनिवर्सरी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। व्हाट इज द करंट रैंक ऑफ इंडियन फुटबॉल टीम इन फीफा रैंकिंग्स। तो फीफा रैंकिंग जो अभी हाल ही में बताई गई उसके अकॉर्डिंग जो हमारी इंडियन फुटबॉल टीम है उसकी क्या रैंक रही, तो ये रही है 103। इससे पहले बात करें तो हमारी 101 थी और हम जो है अब 2 रैंक से फिसल कर 103 नंबर पर आ गए हैं। तो ये थोड़ा सा संतोषजनक है, लेकिन ठीक है, हम प्रोग्रेस करेंगे आई होप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which company has become the top ranked Indian company in Fortune Global 500 list? In Fortune Global 500 list इंडिया की किस कंपनी है उसने टॉप किया है इंडिया? तो ये किया है रिलायंस इंडस्ट्रीज ने। ठीक है, जिसके मालिक है मुकेश अंबानी। ठीक है, तो ये रिलायंस इंडस्ट्री ने टॉप किया है। ये इसकी जो रैंक है 500 में कितनी है, वो है 106 रैंक है। ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज की। उसके बाद है हमारी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन IOC जिसकी रैंक 170 थे। इसमें भी इन्होंने इजाफा किया है। ठीक है, पहले इसकी भी ज़्यादा थी लेकिन अब जो है 117 पे आ गई है IOC। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विच कंट्री हैज डिसाइडेड टू सेंड इट्स फर्स्ट मैन इन स्पेस बाय द ईयर 2022। तो कौन सी वो कंट्री है जो अब 2022 में अपना पहला जो है मैन स्पेस में भेजेगी, अंतरिक्ष में भेजेगी? तो ये ऑप्शन नंबर 3 पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ने ऐसा अनाउंस किया है या डिसाइड किया है कि वो अपना पहला जो मैन है वो 2022 में स्पेस में भेजेगी। पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है इस्लामाबाद और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान। हु इज़ वंस अगेन अपॉइंटेड एज द चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका। तो कर्नाटका के एक बार फिर से जो है चीफ मिनिस्टर बन गए। इनका नाम है ऑप्शन नंबर 1 BS येदियुरप्पा। येदियुरप्पा जो है फिर से एक बार चौथी बार लगातार जो है चीफ मिनिस्टर बन गए कर्नाटका के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विच इंडियन स्टेट विल बिल्ड द 251 मीटर्स स्टेच्यू ऑफ लॉर्ड राम। तो 251 मीटर ऊंचा जो है लॉर्ड राम का स्टेच्यू बिल्ड होने वाला है यहाँ पर। ये कौन सा स्टेट है? तो ये इंडियन स्टेट कौन सा है? ये है 3 उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बारे में पहले ही बता चुका हूँ आपको। CM है यहाँ की योगी आदित्यनाथ और आनंदीबेन पटेल यहाँ की नई गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हु हैज बीन अपॉइंटेड एज द न्यू हेड ऑफ कोच ऑफ इंडियन टेबल टेनिस टीम। न्यू हेड कोच ऑफ इंडियन टेबल टेनिस टीम के जो है अपॉइंट हुए हाल ही में। तो इनका नाम है ऑप्शन नंबर 1 डेजान पैपिक। ठीक है, डेजान पैपिक जो है नए जो है यहाँ पर कोच हेड कोच बन गए इंडियन टेबल टेनिस टीम के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हु हैज बीन स्वेर्न इन एज द नेक्स्ट US डिफेंस सेक्रेटरी। तो US के जो है नेक्स्ट डिफेंस सेक्रेटरी कौन रहेंगे? तो ये रहेंगे ऑप्शन नंबर 3 मार्क एस्पर। ठीक है, मार्क एस्पर जो है नेक्स्ट US डिफेंस सेक्रेटरी होंगे। USA की बात करें तो यहाँ के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, यहाँ की कैपिटल है वॉशिंगटन DC। दोस्तों आज के लिए इतना ही।
थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय एंड टेक केयर।